गाइस देख सकते हैं 32 इंची का स्मार्ट टीवी है। इसके दोनों स्पीकर ख़राब हो गए थे, हमने दोनों नए स्पीकर लगा दिए, कनेक्शन कर दिए। चालू करके दिखाते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं साउंड भी देख लो गाइस, परफेक्ट कनेक्शन हो चुका है। साउंड भी देख सकते हैं, दोनों स्पीकर में से साउंड बढ़िया आ रहा है प्रॉपर। पहले एक में कम आ रहा था, एक में ज़्यादा आ रहा था, दोनों कनेक्शन अच्छे से कर दिए, बढ़िया साउंड आ रहा है एकदम। देख सकते हैं टीवी हमने प्रॉपर फिट कर दिया है, जो आपकी ब्रेथ की शुद्धता और फैमिली की वेलबींग को बढ़ाए रखा है। साउंड आ रहा है यहाँ पे, म्यूजिक की आवाज़ भी सुन सकते हैं आप, एकदम क्लियर आ रही है। क्योंकि एकदम हमने ओरिजिनल जेन्युइन वूफर लगाए हैं जो इसके ख़राब हो गए थे। इनकी कंडीशन देख सकते हैं, कैसी कंडीशन थी इनकी।